एवन न्यूज में आप सभी दर्शकों का स्वागत है। मैं आपके साथ इलियास बड़ेघर। नाले विजयपुर के पुष्पेंद्र अवरु बरतिदारे, अवरु 15ने तारीखिगे अवरु बरलिक्के नमदेन अभ्यंतर इल्ल। आदरे अवरु इज फेमस फॉर हेट स्पीच, अंद्रे मुसलमानरिगे बयोदु, अवर बग्गे अपशब्द यूज माडोदु, इवरिगे देश बिट्टु ओडिस्रि अन्नोदु, इंत विचारगळन्नु अवरु इडतारे जनर मुंदे। ಆದ್ರೆ ನಮ್ಮಲ್ಲಿ ಏನಾಗಿದೆ, ಯು ಆರ್ ಆಲ್ವೇಸ್ ಲವಿಂಗ್ ದಿ ಪೀಸ್ ಲವಿಂಗ್ ಪೀಪಲ್, ನಾವು ಮುಸ್ಲಿಮ್ಸ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಹಿಂದೂಸ್ ಇಲ್ಲಿ ನಾವು ಅಂತಮೃಗತೆ ಇದ್ದೀವಿ। ಇವತ್ತಿನವರೆಗೂ ತಾವು ನೋಡ್ಬೋದು ಎರಡು ಮೂರು ಸಲ ನಮ್ಮ ಶಾಸಕರನ್ನಿದ್ದಾರೆ, ಬಿ ಜೆ ಪಿಯವರು ಇದ್ದಾರೆ, ಅವ್ರು ಇದ್ದಾರಂತಂದ್ರು ಅವ್ರದ್ದು ಕಡೆಯಿಂದ ಏನು ನಮ್ಮ ಸಮಾಜಕ್ಕೆ ಏನೂ ತೊಂದರೆ ಇಲ್ಲ। ಅವ್ರ ಜನ ನಮ್ಮ ಜನ ಕೂಡಿ ಹಾಕ್ತಾರೆ, ಆರ್ಸಿ ಬರ್ತಾರೆ, ಎಮ್ ಎಲ್ ಎ ಹಾಕ್ತಾರೆ, ಇದನ್ನು ಅವ್ರು ಒಪ್ಕೊಂಡಾರೆ, ನಮ್ಮ ಮುಂದಿನವ್ರು ಓಟ್ ಹಾಕ್ಯಾರ ಅಂತೇಳಿ। ಈಗ ನಾವು ಅಲ್ಲ ಎಸ್ ಪಿ ಸಾಹೇಬ್ರಿಗೆ ಭೇಟಿಯಾಗಿ ನಾಳೆ ಅವರಿಗೆ ಈ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ಮಾಡಲಿಕ್ಕೆ ನೀವು ಪರ್ಮಿಷನ್ ಕೊಡಬಾರ್ದು ಅದಕ್ಕೆ ಸಿಂದ ನಮ್ಮೆಲ್ಲ ಆಗ್ರಹಿಸಿ ನಾವೆಲ್ಲ ಗೆಳೆಯರು ಇಲ್ಲಿ ಬಂದಿದ್ದೀವಿ। ಅವರು ಮತ್ತು ಅವ್ರು ಹೇಳಿದ್ವಿ, ಈಗ ಅವರು ನಮಗೆ ಎಲ್ಲ ಆಶ್ವಾಸನೂ ಕೂಡ ಕೊಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ, ಯಾವ ಕಾಲಕ್ಕೆ ನಾವು ಅಲ್ಲಿ ಆಗಲಾರ್ದಂಗೆ ಮಾಡ್ತೀವಿ ಅಂತೇಳಿ। ಯಾಕಂದರೆ ನಮ್ಮಲ್ಲಿ ವಿಜಯಪುರ ಏನೈತಿ, ಇಟ್ ಈಸ್ ಆಲ್ವೇಸ್ ಫೇಮಸ್ ಫಾರ್ ಪೀಸ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಕಮ್ಯುನಲ್ ಹಾರ್ಮನಿ। ಯಾಕಂದರೆ ಇಲ್ಲಿ ಬಸವೇಶ್ವರ ಹುಟ್ಟಿದ್ದು, ನಮ್ಮ ಜಿಲ್ಲೆ ಆದಿಲ್ ಶಾಹಿ ಅವರು ರಾಜ್ ಮಾಡಿದ್ದು ಜಿಲ್ಲೆ, ಶ್ರೀ ಸಿದ್ದೇಶ್ವರ ಅವರು ಇಲ್ಲಿದ್ದವರು, ಎಲ್ಲರೂ ಸಿದ್ದೇಶ್ವರ ಸ್ವಾಮಿಗಳು ಕೂಡ ಮೊನ್ನೆ ಏನು ಅಗಲಿದವರು, ಅವರು ಕೂಡ ಯಾವಾಗಲೂ ಹೇಟ್ ಸ್ಪೀಚ್ ಮಾಡಿಲ್ಲ, ಒಬ್ಬರಿಗೆ ಬೈಯೋದು, ಒಬ್ಬರ ಬಗ್ಗೆ ಜಾತಿ ನಿಂದನೆ ಮಾಡೋದು, ಆ ಸಮಾಜಕ್ಕೆ ಕಂಡೆ ಮಾಡೋದು ಈ ರೀತಿ ಯಾವ ಮಾಡಿಲ್ಲ। ಈಗ ಅವ್ರು ನಾಳೆ ಬಂದ ನಂತರ ಕೆಲವೊಂದು ಯಂಗ್ಸ್ಟರ್ಸ್ ಇರ್ತಾರಲ್ಲ, ಅವ್ರಿಗಿನ್ನ ಅಷ್ಟು ನಾಲೆಜ್ ಇರೋದಿಲ್ಲ, ಏನಾದ್ರು ಪ್ರೋವೋಕ್ ಆಗಿ ಏನು ಅಹಿತಕರ ಘಟನೆ ಆಗಬಾರ್ದು ಅಂಥೇಳಿ ನಾವೆಲ್ಲೋ ಎಸ್ ಪಿ ಸಾಹೇಬರಿಗೆ ಆಗ್ರಹ ಮಾಡಿದ್ದೀವಿ। ಎಂ ಸುತಾರ್ ಅಡ್ವೊಕೇಟ್ ಬಿಜಾಪುರ್, ಎಲ್ಲರಿಗೆ ನನ್ನ ನಮಸ್ಕಾರ ರೀ। ಇಲ್ಲಿ ಎಸ್ ಪಿ ಆಫೀಸಿಗೆ ಒಂದು ಮನವಿ ಕೊಡಕ್ಕೆ ಬಂದಿದ್ದೀವಿ ನಾವು, ಏನಂತಂದ್ರೆ 15ನೇ ತಾರೀಕು ಅವ್ರ ಹೆಸರು ಬರಲ್ಲ ಸುಶೇಂದ್ರ ಅಂಥೇಳಿ, ಆಗಸ್ಟ್ 15ಕ್ಕೆ ಅವ್ರದ್ದು ಪುಷ್ಪೇಂದ್ರ ಅಂಥೇಳಿ ಆಗಸ್ಟ್ 15ಕ್ಕೆ ಅವ್ರದ್ದು ಸ್ಪೀಚ್ ಇಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ ಮಾತಾಡುವಾಗ। ಅದು ನಾವು ಅವ್ರಿಗೆ ಬರೋದೇನು ನಮ್ಮದೇನು ಅಭ್ಯಂತರ ಇಲ್ಲ, ಬರಲಿ ಅಂತ ಹೇಳೋದು ಇಲ್ಲಂತಲ್ಲ, ಯಾಕಂತಂದರೆ ಅವರು ಹೇಳಿಕೆ ಕೊಡೋದೇನೆ ಎಲ್ಲ ಯುವಕರ ಇರೋದು ಹೇಳಿಕೆ ಕೊಡ್ತಾರೆ, ಯುವಕರ ಏನು ಸುಮ್ಮ ಇರ್ತಾರಲ್ಲ ಅಂಥವ್ರಿಗೆ ಪ್ರೋತ್ಸಾಹ ಕೊಟ್ಟಂಗೆ ಮಾಡ್ತಾರೆ ಅವರು। ಅದಕ್ಕೊಂದು ಹಿಂದೂ ಮುಸ್ಲಿಮ ಆದಿದಂತ ಹೇಳಿ ಜಗಳ ಆಗೋಕ್ಕಿಂತ ಮುಂಚೆ ಅದು ಆಗಬಾರ್ದು, ನಮ್ಮದು ಬಿಜಾಪುರ ಯಾವಾಗೂ ಶಾಂತ ಅದ, ಶಾಂತ ಹೋಗಲಿ, ಈ ಥರ ಹೇಳಿಕೆ ನಮಗೆ ಬೇಡ ಅಂಥೇಳಿ ನಾವು ಎಸ್ ಪಿ ಅವ್ರಿಗೆ ಒಂದು ಮನವಿ ಕೊಟ್ಟಿದ್ದೀವಿ। ಆ ಮನವಿ ಅವರು ಸ್ವೀಕಾರ ಮಾಡಿ ಅವ್ರಿಗೆ ಬರೋಕ್ಕೆ ನಾವು ಆಸ್ಪತ್ರೆ ಕೊಡೋಂಗಿಲ್ಲ ಅಂಥೇಳಿ ಅವ್ರು ನಮಗೆ ಆಶ್ವಾಸನೆ ಕೊಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ। ನಾವು ಯಾಕೆ ಕೊಡ್ಲಾತೀವಿ ಅಂತಂದ್ರೆ ಇಲ್ಲಿ ಶಾಂತ ನಾಡದ, ನಮ್ಮದು ಶಾಂತಿನೇ ಇರಲಿ, ನಮ್ಮ ಬಸವಣ್ಣವ್ರ ನಾಡ ಇಂಥದ್ದು ಏನೂ ಬೇಡ ಅಂಥೇಳಿ ನಾವು ಏನು ಈ ಎಂದ ನಮ್ಮದು ತಿಳುವಳಿಕೆ ಬಂದದ ಅಂದಿನಿಂದ ನಾವು ಏನು ಇದನ್ನು ಮಾಡ್ಕೋತ ಬರ್ತಾ ಇದ್ದೀವಿ, ಅದೇ ಥರನೇ ನಮ್ಮದು ಶಾಂತಿ ಸಂವಾರ ಇರಲಿ ಅಂಥೇಳಿ ನಾವು ಎಸ್ ಪಿ ಸಾಹೇಬ್ರಿಗೊಂದು ಮನವಿ ಕೊಟ್ಟಿದ್ದೀವಿ। ಅದು ಏನು ಮನವಿ ಕೊಟ್ಟಿದ್ದು ಅದು ಅದರಂತನೇ ಅವರು ಎಸ್ ಪಿ ಸಾಹೇಬ್ರು ನಾವು ಅವ್ರಿಗೆ ಬರೋಕ್ಕೆ ಕೊಡೋಂಗಿಲ್ಲ ಅಂತ ಹೇಳಿದ್ದಾರೆ ಅವರಿಗೆ। ಎಸ್ ಪಿ ಸಾಹೇಬ್ರಿಗೂ ಅವರ ಡಿಪಾರ್ಟ್ಮೆಂಟ್ ಅವ್ರಿಗೂ ಒಂದು ಧನ್ಯವಾದ ಹೇಳುತ್ತಾ ನಾ ಇದು ಜೈ ಭೀಮ್ ಜೈ ಕರ್ನಾಟಕ। आज के दिन यहाँ पर सोशल डेमोक्रेटिक पार्टी ऑफ इंडिया और की टीम और सभी जो है साथ में प्रगतिपुरा संगठन के जिम्मेदारान और हमारे एमएम सुतार साहब की एक एडवोकेट की एक टीम जो है सारे बीजापुर के जो है एक संगठन के जिम्मेदार मिलकर एसपी साहब को एक मनवी देने के लिए आए थे, जिसका मकसद ये था कि 15 अगस्त के दिन जो है एक पुष्पेंद्र नामी जो है एक जर्नलिस्ट जो कि अपने हमेशा अपने स्पीचेस के अंदर एक जहर उगलता रहता है, आने वाले जो है आवाम को जो है एक रॉन्ग मैसेज जो है इस्लाम के मुतालिक होंदे या फिर मजहबी मुतालिक होंदे, वो जो है एक रॉन्ग मैसेज जो है आवाम को हमेशा से देता और उनके जहनों में जो है जहर उगलता रहता है। तो इसके ख़िलाफ़ जो है और हम लोगों ने जो है एसपी साहब को मेमोरेंडम दिया है और एसपी साहब ने हमें जो है आश्वासन दिया है इस बात का कि उसको आने से रोका जाएगा और अगर किस किस्म की कौन सी भी अगर एक धर्म के खिलाफ अगर हरकत की जाएंगे तो हम एक्शन भी उस पर लेंगे, इस बात का जो है एसपी साहब ने हमें आश्वासन दिया है। हमारी यही एसपी साहब से एक निवेदन है कि ऐसे कोई भी हो, सिर्फ पुष्पेंद्र ही नहीं, ऐसे कोई भी हो जो माहौल को ख़राब करने की कोशिश करते हैं उनको आने से बीजापुर शहर के अंदर रोका जाए, क्योंकि बीजापुर शहर एक सूफी संतों का शहर है। यहाँ पर राम और रहीम एक साथ एक गाड़ी पर घूमते हैं और जो है लक्ष्मण और जो है अली जो है एक बर्तन में खाना खाने वाला शहर जो है ये बीजापुर शहर है। यहाँ अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का एहसान और करम है और यहाँ पर सूफी संत शहर के अंदर जो है आज तक जो है बीजापुर के अंदर हिंदू मुसलमान झगड़ा यहाँ पर नहीं नज़र आया, हमारे बचपन से हम लोग देखते आए हैं। तो यही माहौल हम लोग बीजापुर के अंदर कायम रखेंगे और
और राम और रहीम साथ में मिलकर जो है एक साथ घूमेंगे, एक साथ खाएंगे, एक साथ पिएंगे। और ऐसे जो भी कोम गलबे जो है करने वाले जो लोग रहते हैं, इनके सामने जो है हम लोग अपने एक भाईचारा का मिसाल जो है देंगे और बरकरार रखेंगे, बीजापुर शहर को एक अमन और शांति का शहर बरकरार रखेंगे। और मैं शुक्रिया अदा करता हूँ एसपी साहब का, जिन्होंने यहाँ पर एक लंबे अरसे से ड्यूटी अपनी की है, और इनके ड्यूटी के अंदर आज तक भी बीजापुर के अंदर एक भी जो है यहाँ पर फसाद जो है बीजापुर के अंदर बरपा नहीं हुआ। मैं बहुत बहुत दिल से जो है एसपी साहब का भी शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने, एडिशनल एसपी साहब का भी शुक्रिया करता हूँ कि उन्होंने अपना जो है एक लॉ एंड ऑर्डर को यहाँ पर बीजापुर शहर में जो है मेंटेन किया हुआ है। बस यही उम्मीद है हमारी कि इसी तरह से बीजापुर शहर और कर्नाटक का रियासत और इंडिया मुल्क के अंदर भी जो है सभी ऑफिसर्स अपनी जिम्मेदारी निभाते हुए एक लॉ एंड ऑर्डर को जो है मेंटेन करते हुए जाएँ और इस मुल्क के अंदर भाईचारे को जो है कामयाब रखें। अभी जो है पुलिस डिपार्टमेंट की ओर से परमिशन दी गई है? नहीं, पुलिस डिपार्टमेंट की तरफ से अभी तक तो कोई परमिशन नहीं दी हुई है। फिर भी इन लोगों का जो है कानून विरोधी काम जो एक्टिविटीज़ में हमेशा से जो है लोग इन्वॉल्व रहते हैं, तो इन्होंने जो है विदाउट परमिशन बीजापुर के हर कोने पर हर जगह पर जो है अपने बैनर्स लगाकर ऐलान किया है। और एक किस्म का डिपार्टमेंट, पुलिस डिपार्टमेंट को भी एक चैलेंज है, ये एक किस्म का एक चैलेंज है कि आपके बिना परमिशन के बीजापुर शहर में इस कदम का आदमी आकर अपना प्रोग्राम जो है कर रहा है। तो मैं यही कहना चाहता हूं कि आप पुलिस डिपार्टमेंट एक्टिव होकर इन लोगों को जो है आने से रोकें। मेरा नाम अताउल्ला दराक्षी, एसडीपीआई जिला सदर। आज यहां एसपी ऑफिस में एसडीपीआई और बीजापुर के जिम्मेदार तमाम मुस्लिम कम्युनिटी के एडवोकेट और हमारे रिटायर्ड जज वगैरह सब आए हैं कि 15 तारीख को सुशेंद्र जो एक बीजेपी के लीडर हैं वो यहाँ पर आकर एक प्रोग्राम रखे हैं। और उनका पिछला रिकॉर्ड देखे तो वो हिंदू मुस्लिम में बात करते हैं और लोगों को, नौजवानों को उभारने की कोशिश करते हैं। बीजापुर एक सूफी संत का देश जिला है, यहाँ पर बहुत पीस से हम रहते हैं। हालांकि यहाँ बीजेपी के MLA रहने पर भी हमारा बीजापुर बहुत शांत है। इसके लिए हम SP से अनुरोध किए हैं कि ऐसे गलत स्पीच देकर यहाँ के लोगों का जहन ख़राब करने से उनको परमिशन ना देकर हमारे बीजापुर को पीस रखें। ये हम आग्रह करने के बाद SP साहब भी हमारे को भरोसा दिए हैं कि वो प्रोग्राम को हम होने नहीं देंगे बोल के। इसके लिए हम बीजापुर के तमाम जनता से अनुरोध करते हैं कि हिंदू मुस्लिम हम एक हैं, एक रहेंगे, शांति से हमारे जिले को आगे बढ़ाएंगे। अकरम माशाळकर। तो और खबरों के लिए देखते रहिए A1 न्यूज चैनल, द फेस ऑफ ट्रस्ट।